किबला की मौजूदगी 4 सतरों पढ़ना चाहना जरा माशर जिलान होना है बीबी दी शान पूरी तो जो चाहना ताज़ीम किते मखदूमा दी विच माशर दे ऐलानो सी अज वेखो अज़मत सैयदा दी मेरे खालिक दा फरमान ओ सी कुल नबियां एदा बाबा खुद निगरानो सी ओ जेड़ा शफकत अदब बतूल कर सी ओह जन्नत दा मेहमान सी हसनैन दे नाने दा सानू ते सहारा दो शेर इस वास्ते पढ़िया नहीं तो मैंने बंदे मुहर्रम में तो बिल्कुल समझ लग जाते क्या करिए मजबूरियां आए नहीं तो गल नहीं जो मेरे होंगे ने बंदे हसनैन दे नाने दा सानू ते सहारा चलो सहारा हाथ ऊंचा नाने दा सानू ते सहारा सायो तायो ते कलिया सीने मंगदे हाँ मैं दसना चाहना कौन कौन इथों मंगदा है कि मोहम्मद जो रो कर दुआ मांगते हैं खुदा से खुदा जाने क्या मांगते हैं कभी बैठ कर इंतजार कर रहे हैं कभी हाथ ऊंचे उठा मांगते हैं इलाही करम करते उम्मत पे मेरी वो इसके सिवा और क्या मांगते हैं कि वो दर है जिस पे खैरात आकर गदा तो गदा डरण की लोड़ कोई नहीं क्योंकि साडा कीता ही इंज रहे तो जो चलना पंजाब मने देगा बहरानू मने दे हे अपने कीता दे चारानू मने दे हाथ चो चारानू मने दे सानू ते मोहम्मद सानू ते मोहम्मद हर यार प्यारा हसनैन दे नाने दा सानू ते सहारा सानू ते सहारा सानू ते सहारा सानू ते सहारा हसनैन दे नाने दा सानू ते सहारा करीम के पूछ एक आखिरी गल करा आए है वैसे पूरी जिंदगी असा नहीं रहना तो भी जिक्र चलता रहना आज दिन नशिस्ती गल कर रहे हैं जो करे सो जरा असा नहीं रहना ये जिक्र चलता रहना वारा फान अल्लाह का जिक्र वो जो कर सो जरा आवे चकता दाते वखियां जी मारे कोई पत्थर हाथ चाके दुआ आका दी करीमी दा कोई हद ना किनारा हसनैन दे नाने दा सानू ते सहारा हसनैन
दे नाल एक कसीदा एक रुबाई अल्लाह हाफिज नगरी नाले दी तो मैं चुके साईं ने बहुत शफकत की आज दे साईं को मौज तू साईं मौज लेकर सुभान अल्लाह रुचि सुभान मैं यकीन करो मैं कदर करने वाला बंदा जेड़ा कदर करता मोदी कदर करता साईं दी मेहरबानी है और एक कसीदा ऐड करने बड़ा प्यारा जिहा कसीदा है कि मैं चल मैं धीमे लहजे को सुनावा सरूर भी हमें है उर्दू लेकिन सरूर और पंजाबी वाली चासानी है तवज्जो कर सुन रहा अरफा वाला है घराना हुसैन का नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का बसे हुकूमत यजीद की सदियां हुसैन की है ज़माना हुसैन का यकीन करो आज लगता ही नहीं मैं जंग च महफिल हो रही है लेकिन मैंने पता मैं जंग वाले ही बंदे जॉब कर लेकिन आज लगता ही नहीं यकीन करो तो जो कुछ जरा दीनो इस्लाम है हुसैन दीनो इस्लाम है हुसैन ख्वाजा साहब इतने वो बंदा आया ही नहीं बदली लैन से जरा बोले ना और इन्हों के हक च बोले ना क्यों ना बोले गाली इंजदी हो गई हाँ तीनों इस्लाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन इमाम हुसैन का हाथ ऊंचा तीनों इस्लाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन और जिस्म के बगैर जिस्म के बगैर देखिए जिस्म के बगैर देखिए जिस्म के बगैर देखिए कर रहा कलाम है जिस्म के बगैर हाले भी गुलाम ना बोले जिस्म के बगैर पढ़ा हुसैन के सर में कुरान में पर जदीद सोच में गुम था कि फिर पता क्या है जिस्म के बगैर देखिए जिस्म के बगैर देखिए कर रहा कलाम है हुसैन सर बोलो रहा कलाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन और क्या खबर यजीद को भला क्या खबर यजीद को भला तेरा मकाम है सुभान अल्लाह क्या तेरा मकाम है क्या खबर यजीद को भला क्या खबर यजीद को भला क्या तेरा मकाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन मेरा तो इमाम है हुसैन। और आज ये शेर पढ़ना ही पड़ेगा वक्त ऐसा है फजर के उरूज में
फजर के उरूज में कहा आंसुओं की शाम है हुसैन, आंसुओं की शाम है हुसैन, आंसुओं की शाम है हुसैन। मेरा तो इमाम है हुसैन, मेरा तो इमाम है हुसैन। और जो बचा गया दीन को, जो बचा गया है दीन को, जो बचा गया है दीन को, बेचैन नहीं होना, सुन ले उसका नाम है हुसैन, सुन ले उसका नाम है हुसैन। मेरा तो इमाम है हुसैन, मेरा तो इमाम है। और ये तो खास से भी खास है, ये तो खास से भी खास है, मत समझ के आम है। ये तो खास से भी खास है, ये तो खास से भी खास है, मत समझ के आम है हुसैन। मेरा तो इमाम है हुसैन। और लोग जिसको हाकिम कहे, लोग जिसको हाकिम कहे, आपका गुलाम है। सुभान अल्लाह, आपका गुलाम है हुसैन। मेरा तो इमाम है हुसैन, मेरा तो इमाम है हुसैन। रसी भाई वो कसीदा इन हजरात ने सभी ने सुना हुआ है बारहा मरतबा, उसकी जगह एक शेर आपको मौला अली का मैं दे रहा हूँ और तवज्जो कीजिएगा। आपका दिल करेगा सुनने के लिए, लेकिन मैंने पूरा पढ़ नहीं सकता, वक्त बहुत हो गया है। तो आप मोहब्बत को सलाम, आप तवज्जो कीजिएगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुलेमान नारे हैदरी, हैदरी हुसैनियत। जिसमें अली जान अली है, मुझे सरसामान का सामान अली है। ईमान के मुतलाश ईमान की कह दूं, ईमान तो ये है मेरा ईमान अली है। किसने बोला, किसने बोला, बोला किसने बोला के दर बदर जाओ, किसने बोला के दर बदर जाओ।
किसने बोला कि दर बदर जाओ जाओ जाओ, जिस तरफ है अले उधर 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 जाओ। मैंने सारे शायर से एक शेर चुना है।